हेलो दोस्तों, फार्मा नेक्सस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बताने वाले हैं आपको एम्ब्रोडिल एस सिरप के बारे में। इस सिरप का उपयोग खांसी के लिए किया जाता है। सिरप में एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड एंड साल्ब्यूटामोल कॉम्बिनेशन होता है। यह श्वासनली, नाक और फेफड़ों के अमलगम को पतला करता है, जिससे वह अमलगम आसानी से बाहर निकल जाता है। इससे सांस लेने में जो दिक्कत होती है उसको भी सही करती है ये सिरप। इस सिरप को आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही लें। कृपया हमारी वीडियो अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब